वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। दांतों का रगड़ना, दांतों का पीसना एक बहुत ही कॉमन मसला है। बच्चों से लेके बड़ों तक हर एक के अंदर पाया जाता है। बहुत बड़े बड़े मसाइल हो सकते हैं इससे, जैसे दांत हमारे सेंसिटिव हो सकते हैं, दांतों की बाहर वाली सतह एनेमल उतर जाती है। आइसक्रीम खाओ वो भी लगेगी, मीठा खाओ वो भी लगेगी। दांतों के दरमियान खुराक फंसने का अमल बहुत तेजी से शुरू हो जाएगा। दांत घिसने के बाद आपका दांतों की हाइट कम हो जाएगी, देखने में बुरे लगेंगे। इसके अलावा टाइम के साथ साथ वो मजीद टूटते जाएंगे, इतना टूट जाएंगे कि आपकी सिर्फ जड़ बाकी रह जाएगी, दांत पूरा आपका खत्म हो जाएगा। तो इसकी क्या वजूहत है, क्या इलाज है, और डिटेल से इसका जिक्र करेंगे। कंप्लीट सोल्यूशन आपको इसका बताऊंगा, तो वीडियो को आपने एंड तक देखना है ताकि आपको इसका फायदा हो। तो चलते हैं सबसे पहले इसकी वजूहत की तरफ। सबसे पहली सबसे कॉमन वजह, रात के टाइम सोते हुए दांतों का रगड़ना या पीसना, जिसे नाइट ग्राइंडिंग या ब्रुक्सिज्म कहते हैं। इस आदत के अंदर जब आप सोए होते हैं तो आप दांतों को नॉर्मली तो दांत इस तरह टच कर रहे हैं ना, लेकिन उस टाइम आप दांतों को ऐसे इतनी जोर जोर से रगड़ते हैं, उसकी अजीब सी आवाज आती है, साउंड होती है, जिससे साथ वाला भी जो आपके सोया होता है वो भी उठ के बैठ जाता है। जैसे कोई मिल में कोई मशीन चल रही है, कोई ग्राइंडर चल रहा है, इतनी ज्यादा आवाज होती है। और आप खुद सोचे कि दांतों का क्या हाल होता है इतनी फोर्स की वजह से। इसीलिए जब सुबह आप सो के उठते हैं तो आपके पट्टे खींचे होते हैं, कान का आगे दर्द हो रहा होता है, मुंह आपका कम खुलता है। तो सारी वजह इसकी रात जो काम चलता रहा उसके नुकसान सुबह आपको नजर आते हैं। तो नाइट ग्राइंडिंग, रात के टाइम दांतों का रगड़ना, दांतों का घिसाना, इसकी सबसे बड़ी रीजन टेंशन, स्ट्रेस है। स्ट्रेस आपको अपने किसी ऑफिस में हो सकती है, घर में हो सकती है, किसी भी वजह से आपको टेंशन हो तो उसकी वजह से आप रात सोते हुए दांतों को रगड़ने लग जाएंगे, क्योंकि सारी ये आपकी ब्रेन की गेम है, दिमाग कंट्रोल करता है इससे। और दिमाग के अंदर एक लिम्बिक सिस्टम होता है जो इस मसले को कंट्रोल करता है, आपकी जो पैरा फंक्शनल हैबिट्स है। इसके अलावा रात को दांत रगड़ने की आदत की वजह स्मोकिंग भी हो सकती है, कैफीन का ज़्यादा इस्तेमाल, आप चाय या कॉफ़ी बहुत ज़्यादा पीते हैं। इसके अलावा कोई चोट लगने से भी हो सकता है, ट्रामा की हिस्ट्री आपकी होती है। इसके अलावा एक बहुत ही इंटरेस्टिंग रीज़न है विटामिन डी की डेफिशिएंसी। विटामिन डी की डेफिशिएंसी जिन मरीजों में देखी गई है उनके अंदर रात के टाइम दांत रगड़ने का अमल बहुत ज़्यादा पाया गया है। इस पर काफ़ी ज़्यादा रिसर्च हुई है। अगर आप गूगल पे चेक करें कि विटामिन डी और ब्रुक्सिज्म, रात के टाइम दांत रगड़ना, ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग लिंक बनता है इसका। इस चीज़ को आपने लाजमी ध्यान में रखना है कि विटामिन डी, अगर आपको दांत रगड़ने की आदत शुरू हो गई है तो अगर आप रोज़ की एक गोली विटामिन डी की लेंगे तो मसला आपका हल हो जाएगा। अब ऐसा पेशेंट हमारे पास आते हैं तो हम उसकी प्रिवेंशन करते हैं, प्रोटेक्शन के लिए हम उसका दांतों का नाप लेते हैं। एक प्लास्टिक का नाइट गार्ड कस्टमाइज करके मरीज के मुंह के लिहाज से बना के उसे दे देते हैं। रात को सोते हुए आराम से लगा लेते हैं तो सुबह उसका दांत भी कंफर्टेबल होते हैं और मसल्स भी उसके रिलैक्स होते हैं। तो ये एक रेगुलर ऑप्शन भी है। लेकिन विटामिन डी वाली ऑप्शन इससे अच्छी है कि जस्ट आपने एक उसकी गोली ले लेनी है रोज, उससे आपका प्रॉब्लम काफी हद तक ठीक हो जाएगा। इसके अलावा दूसरा मसला जो बड़ा ही कॉमन है, टूथब्रश का गलत इस्तेमाल। गलत इस्तेमाल का मतलब ये है कि आप सख्त ब्रश यूज कर रहे हैं, नरम ब्रश यूज नहीं कर रहे, आपकी टेक्निक गलत है। आप इस तरह ब्रश कर रहे हैं जोर जोर से, ऊपर से नीचे करने की बजाय। इसके अलावा आप टूथ पाउडर का इस्तेमाल कर रहे हैं जिसके अंदर रगड़ने वाले ज़र्रात काफ़ी होते हैं, या आप कोई ऐसी टूथपेस्ट कर रहे हैं जिसके अंदर एब्रेसिव्स बहुत ज़्यादा हैं, जिससे दांतों की सतह रगड़ी जा रही है। तो इन सब चीज़ों का आपने नोट करना है और इनसे बचना है। और आपने जो आपके दांतों की ये वाली जगह होती है जो मसूड़े के बिल्कुल साथ साथ है, ये ज़रा पतली होती है, ये वाली बड़ी थिक होती है, मोटी होती है। इधर से पीछे जाएं तो ये मसूड़े के साथ बिल्कुल 0.5 मिलीमीटर पतली सी है। जब आप जोर शोर से इधर ब्रश करते हैं, इतनी जोर से हार्ड ब्रश, तो ये जगह पे खड्डे बन जाते हैं, डिफेक्ट बन जाते हैं, जिसका हम दांत के रंग की फिलिंग से सही कर देते हैं, तो मसला आपका सॉल्व हो जाता है। तीसरी एक बड़ी अहम वजह, खुराक का इस्तेमाल, इम्प्रॉपर डाइट। आप जो खुराक इस्तेमाल करें वो ऐसी है जो आपके मुंह के लिए, दांतों के लिए, आपके जिस्म के लिए नुकसानदेह है। उसमें खासतौर पर कुछ लोगों को आदत होती है खट्टी चीज़ें खाने की, लेमन का इस्तेमाल, अचार के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपके दांतों के लिए नुकसानदेह होती हैं। इसके अलावा बोतलों का, कोल्ड ड्रिंक्स का बहुत ज़्यादा कुछ लोग इस्तेमाल करते हैं। तो इन सब चीज़ों से आपने बचना है, कोल्ड ड्रिंक्स का इस्तेमाल कम करना है। लीमू को पानी के अंदर डाइल्यूट करके आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर कोई खड्डा बन गया तो उसकी आप दांत के कलर की फिलिंग करवा सकते हैं, जिससे आपका दांत मजीद खराब होने से बच जाएगा।
इसके अलावा एक और बड़ी अहम बात है, एसिडिटी, तेजाबियत। चौथे नंबर पे ये बात आती है, फोर्थ नंबर पे मैदे की तेजाबियत। मैदे की तेजाबियत की वजह से जो मैदे में HCl एसिड है, वो वॉमिटिंग की सूरत में ऊपर की तरफ आता है, बैक आता है, जिससे दांत आपके भुरने लग जाते हैं, खराब हो जाते हैं। उसका आसान हल, अपनी खुराक में दही का इस्तेमाल ज़्यादा करें, लस्सी का इस्तेमाल ज़्यादा करें। इसके अलावा अपने आप को रेस्ट दें, स्ट्रेस अपनी कम करें, टाइम पे सोएं, टाइम पे खाना खाएं, तो इससे आपके मसले काफ़ी हद तक ठीक हो जाएंगे। इसके अलावा आखिरी और बड़ा अहम प्रॉब्लम है हार्मफुल हैबिट्स, बैड हैबिट्स। कई आपकी आदतें ऐसी हैं जिससे आपके दांतों को और मुंह को बहुत नुकसान हो रहा है। जैसे पान खाने वाले होते हैं, पान से दांतों में निशान भी बनते हैं और दांत रगड़े भी जाते हैं। छालिया, गुटखा, सुपारी, ये सारी चीज़ें दांतों को इतना घसा देती है कि कई दफ़ा दांत के अंदर जो नसें होती हैं उधर तक पहुंच जाता है मसला, हमें रूट केनाल ट्रीटमेंट करनी पड़ती है। अगर मसला थोड़ा हो तो जस्ट एक वेनियर लगाना पड़ता है, या क्राउन कैप भी लगा सकते हैं। तो आपने अपने दांतों पे गौर करना है कि आप कौन सा ऐसा काम कर रहे हैं, या तो आपकी ब्रश में मसला है, टेक्निक में, या आपकी खुराक में मसला है, या आपकी कुछ आदत ऐसी हैं जो आप दांत को सोते हुए दांत रगड़ते हैं, जिनकी वजह से आपके दांतों में इतने प्रॉब्लम हो गए हैं कि आप ना खाना खा सकते हैं, ना बोल सकते हैं, ना सो सकते हैं। और सबसे इंटरेस्टिंग इसमें चीज़ ये है कि जब आपकी दाढ़ें जो होती हैं, ये देखिए कुदरत ने ना कस्प दिए होते हैं, कस्प होते हैं जो पंजे से दिए होते हैं। दांत आपका ऊपर से फ्लैट नहीं होता, इसके ऊपर इस तरह ना कस्प होते हैं, इस तरह नहीं होता दांत। इनका फायदा ये होता है कि जुबान को और गाल को दांतों से दूर रखते हैं। अगर ये चीज़ आपकी फ्लैट हो जाती है दांत घिसने की वजह से, एक तो खुराक फंसेगी इस जगह पे, और दूसरा सबसे बड़ा मसला ये होगा कि एक गाल दांतों के दरमियान आ जाएगा, चीक बाइटिंग जिसे कहते हैं। जुबान बार बार जख्मी होगी, दांतों के दरमियान आएगी, ठंडा गर्म तो लगेगा ही लगेगा, मीठा भी लगेगा, दर्द भी शुरू हो जाएगा, शदीद सिविरिटी, जितने दांत घिसते जाते उतने दर्द की शिद्दत सर में जाएगा, कान में जाएगा, पट्टे खींचे होंगे आपके, मुंह नहीं खुलेगा, खाना नहीं खाया जाएगा, आपकी लाइफ बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती है। और अगर बात करें सामने वाले दांतों की, तो ये इतना घिस जाते हैं कि इतने छोटे छोटे दांत रह जाते हैं। जब आप मुंह बंद करते हैं तो दांतों के इस तरह, दांतों की तरह खला आ जाता है, और देखने में भी दांत बुरे लगते हैं, दांतों का साइज बहुत ज़्यादा छोटा हो जाता है। तो ये सारे प्रॉब्लम दांत पीसते हैं या घिसाने की वजह से होते हैं। अगर बच्चों में बात की जाए तो बच्चों के अंदर मसला थोड़ा डिफरेंट होता है। बच्चों के अंदर पेट में जो कीड़े होते हैं, वर्म्स होते हैं, उसकी वजह से आमतौर पर दांत रगड़ने या पीसने की आदत होती है। तो उन्हें डी वर्म करना चाहिए हर 6 महीने बाद। उन्हें डी वर्म करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कई बंदों को, बच्चों को मट्टी वगैरह खाने की आदत होती है, उनकी डाइट ऐसी होती है, तो उससे पेट में कीड़े बहुत जल्दी बन जाते हैं। तो उसके लिए उसमें ऐसी मेडिसिन आप दे सकते हैं अपने फिजिशियन से, बच्चों के स्पेशलिस्ट से कंसल्ट करके, ताकि उनका मसला हल हो जाए, उससे ऑटोमेटिकली दांत रगड़ने या पीसने की आदत उनकी ठीक हो जाएगी। तो उम्मीद है आज की इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। इससे रिलेटेड जो भी सवाल हो कमेंट बॉक्स में आपने पूछ लेना है। शुक्रिया।